तो फिर भाई क्या हाल है, ठीक है भाई? देखें आज का काम देखें। जाज भाई, हाँ जी, क्या हाल है, ठीक है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब, काम सही जा रहा है? शुक्र है अल्लाह का। भैया बस रहो खान साहब, अंदाजा चौके दे तक छत तक हो जाएगी मकान अगले हफ्ते तक पहुंच गए इंशाल्लाह। भी अल्लाह का शुक्र है। ये अपना काम करो। अस्सलाम शफीक भाई, शफीक भाई क्या हाल है, ठीक है भाई? काम ठीक है ना पे माशाल्लाह। भैया अज तक कितना अर्सा थी गए काम करें भाई? तकरीबन 2 साल माशाल्लाह। तो भैया तबीयत सेहत शुक्र है अल्लाह, दिल लगा पे काम में सही। अस्सलाम फ्रेंड्स, आज आपको काम दिखा दिया है और यहाँ हम ब्लॉग क्लोज करें इंशाल्लाह। हर अपडेट